हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम देवाशीष है और आज मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ Asus Vivo PC। Asus Vivo PC एक बेहतरीन मिनी इंटेल 4th जनरेशन सेलर स्ट्रीमिंग पीसी है जिसे आप कहीं भी कभी भी पीसी यूज कर सकते हैं, टीवी, एलईडी या मॉनिटर में HDMI कनेक्टर से कनेक्ट करके। इसमें इंटेल HD ग्राफिक्स, ब्लूटूथ और वाईफाई है। अभी इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या है बॉक्स के अंदर। और ये रहा Vivo PC। इसके बारे में बाद में बात करते हैं, पहले देखते हैं और क्या क्या है बॉक्स के अंदर। यहाँ पे है वारंटी कार्ड, यूजर मैनुअल, क्विक स्टार्ट गाइड और एक DVD और वैसा माउंट किट जिससे आप इस पीसी को अपने एलईडी या मॉनिटर के पीछे लगा सकते हो। अब देखते हैं यहाँ पे क्या है। यहाँ पे है पावर कॉर्ड और एसी एडेप्टर, और स्क्रूज। तो अब बात करते हैं इस पीसी की, जो बहुत ही छोटा सा एकदम स्टाइलिश है। मेटल एल्यूमिनियम जैसा लुक है, बहुत ही अच्छी डिज़ाइन है इसकी और थोड़ा हैवी भी है। यहाँ पे इनबिल्ट सोनिक मास्टर स्पीकर भी है, सो आपको एक्सटर्नल स्पीकर लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसकी इफेक्ट हम बाद में देखेंगे। फिर यहाँ पे पीछे ये पावर बटन है, फिर ये एयर वेंट है कूलिंग के लिए, और फिर यहाँ पे पावर कनेक्टर पोर्ट है जिसमें आपको पावर अडेप्टर कनेक्ट करना होगा चालू करने के लिए। फिर MMC कार्ड स्लॉट, फिर ये लॉक जिसके बारे में बाद में बताऊँगा। फिर यहाँ पे 4 USB 3.0 पोर्ट है जिससे फाइल ट्रांसफ़र बहुत ही फास्ट कर सकते हैं आप। फिर ये HDMI पोर्ट और डिस्प्ले पोर्ट है LED मॉनिटर या टीवी कनेक्ट करने के लिए। फिर यहाँ पे लैन पोर्ट है और यहाँ पे है 2 USB 2.0 पोर्ट, माइक और हेडफोन जैक, और ये है डिजिटल ऑडियो आउट पोर्ट। तो अभी इस Vivo PC की खास बात ये है कि इसमें Vivo ड्यूल बेड टेक्नोलॉजी है। इसमें आप रैम और हार्ड डिस्क इंस्टॉल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको ये अनलॉक करना पड़ेगा, फिर पीसी का ऊपरी हिस्सा ऐसे ओपन करना पड़ेगा। इसे अनलॉक करके स्लाइड करके आप देख सकते हैं इसमें इनबिल्ट कोई हार्ड डिस्क या रैम नहीं आती, तो आपको अपनी हार्ड डिस्क या रैम इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको रैम इंस्टॉल करनी पड़ेगी, तो पहले इसे खोलते हैं और फिर इसमें आप रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे 2 स्लॉट है रैम के लिए, आप 16 GB तक रैम अपग्रेड कर सकते हैं। आप यहाँ पे हार्ड डिस्क इंस्टॉल कर सकते हैं, SSD या फिर HDD। आप एक साथ 2 SSD कनेक्ट कर सकते हैं या फिर एक HDD। ऐसे आप 2 हार्ड डिस्क आप फिट कर सकते हैं। इसके अंदर 2 SSD स्लॉट है जिसमें आप एक साथ 2 SSD भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे आपको ज़्यादा स्पेस भी मिल सकती है। तो अब इसे चालू करते हैं पावर अडेप्टर कनेक्ट करके। आप देख सकते हैं ये अभी ऑन है। फिर USB कीबोर्ड माउस अटैच करके HDMI केबल से कनेक्ट करते हैं LED मॉनिटर या टीवी। सब अटैच हो गया और ये यूज करने के लिए रेडी है। आप अपनी पेनड्राइव भी कनेक्ट कर सकते हैं एंड एक्सेस कर सकते हैं इजीली। सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं और इसमें जैसे मैंने कहा इनबिल्ट स्पीकर भी है, तो आपको एक्सटर्नल स्पीकर लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और साउंड क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। फिर आप इसमें अपने फेवरेट मूवीज़ भी देख सकते हैं। बेसिकली Vivo PC इज़ रियली स्मॉल बट बहुत ही पावरफुल है।
आप इसे डेली कंप्यूटर, ट्रैवलिंग में, मूवीज़ के लिए और बेसिक कंप्यूटर वर्क के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फ्रेंड। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट कर सकते हैं एंड सब्सक्राइब फॉर मोर अपडेट्स। थैंक यू।